हेलो फ्रेंड्स, ठंड का मौसम अपने साथ लेकर आता है कुछ बीमारियों को, जिसमें प्रमुख है सर्दी खांसी। आज मैं आपको होम्योपैथिक की कुछ ऐसी दवा बताने जा रहा हूं जो कि कुछ ही घंटे में आपको सर्दी खांसी में आराम देगा। उस दवा का नाम है एकोनाइट 30 पोटेंसी में, हीपर सल्फर 30 पोटेंसी में और एस्पोंजिया 30 पोटेंसी में। इस तीनों दवाओं को 3-3 घंटे के इंटरवल पर 2 से 3 बूंद लेना चाहिए। साथ ही मदर टिंचर का एक कॉम्बिनेशन मैं आपको बताने जा रहा हूं, जिसे 20-20 बूंद आधा कप गुनगुने पानी के साथ 2 से 3 बार लेना चाहिए। उस दवा का नाम है जस्टिसिया क्यू, सैम्बुकस क्यू, ऑसिमम सैंग क्यू। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद,